बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। बारिशें अभी ख़त्म नहीं हुई। आने वाले मज़ीद 24 से 48 घंटों के दौरान भी मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में कहीं कहीं मज़ीद मानसून बारिशों का इम्कान, जबकि 48 घंटों के बाद अचानक से मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में मानसून बारिशों की शिदत और फैलाव में अचानक से दोबारा से इजाफा हो जाएगा। रिपोर्ट के मुताबिक आने वाले मज़ीद 24 से 48 घंटों के दौरान मौजूदा मानसून सिस्टम के ज़ेर असर कराची समेत सूबा सिंध और शुमाल मशरक़ी बलोचिस्तान में भी कहीं कहीं, जबकि कश्मीर के बल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और सूबा पंजाब के चंद इलाकों में भी गरज चमक, तेज़ हवाओं और आंधी के साथ मजीद बारिश, जबकि बाज़ मकामात पर मूसलाधार बारिश का इम्कान भी है। किसान शहरी नोट फरमा लें कि आने वाले मजीद 2 रोज़ के दौरान 9-10 जुलाई के रोज़ मुल्क के ज़्यादातर इलाकों में मौसम खुश्क, गर्म और हब्स की कैफियत होगी। सिर्फ महदूद इलाकों में बारिश का इम्कान मौजूद रहेगा, जबकि 11 जुलाई से मानसून बारिशों के नए ताज़ा दम सिलसिले का आगाज़ इंशाअल्लाह कश्मीर के बल्तिस्तान, बालाई खैबर पख्तूनख्वा समेत सूबा पंजाब के मुख्तलिफ बालाई वस्ती इलाकों से होगा। 12, 13, 14 और 15 जुलाई के दौरान इस ताकतवर मानसून सिस्टम के ज़ेर असर कश्मीर के बल्तिस्तान, पेशावर समेत सूबा खैबर पख्तूनख्वा और लाहौर, मरी, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, नारोवाल, सियालकोट, खिता पुठवार, अटक, झेलम, चकवाल, गुजरांवाला गुजरात, मियांवाली, फैसलाबाद, सरगोदा, साहिवाल, लिया भक्कर समेत बालाई वस्ती और मगरबी पंजाब के तकरीबन तमाम अजला में और मुल्तान, डीजी खान, बहावलपुर डिवीजन समेत जनूबी पंजाब में भी कहीं कहीं मजीद मानसून बारिशों का इम्कान। इस दौरान मुख्तलिफ बालाई वस्ती और मगरबी इलाकों में बारिश की कुल मिकदार एक मरतबा फिर से 50 से 100 मिलीमीटर तक पहुँचने का इम्कान है। वेदर लवर्स, अपने इलाके का मौसम जानने के लिए शहर का नाम कमेंट करें। अल्लाह हाफिज़।